सब्सक्राइब करें बोल्ड स्काई यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को दबाएं और पाएं इंटरेस्टिंग वीडियोस। नमस्कार, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे अग्नि मुद्रा। इस मुद्रा को करने के लिए सबसे पहले पद्मासन या सुखासन में बैठ जाएं। इसके बाद इस मुद्रा को करने के लिए अपने दोनों हाथों के अंगूठों को आपस में एक साथ मिला लें और हाथों की बाकी सारी उंगलियों को खुला छोड़ दें। लीजिए, बन गई अग्नि मुद्रा। यहाँ पर आपको बता दें कि अग्नि मुद्रा कई तरह से बनाई जाती है। अग्नि मुद्रा से जुड़ी एक खास मुद्रा भी हम आपसे पहले साझा कर चुके हैं और ये अग्नि मुद्रा की एक विशेष मुद्रा है। बात करें अगर इस मुद्रा से होने वाले फायदों की, तो ये अग्नि मुद्रा बलगम, खांसी, पुराना जुकाम, नज़ला, सांस का रोग, ज़्यादा ठंड लगना तथा निमोनिया आदि रोगों को दूर करती है। साथ ही साथ ये मुद्रा करने से शरीर में अग्नि की मात्रा भी तेज हो जाती है। तो ये थे फायदे अग्नि हस्त मुद्रा के। लेकिन इसके साथ ही आप इस चीज़ का ख्याल रखें कि तकलीफ ना होने पर आप इस मुद्रा को ना करें और गर्मियों में विशेष तौर पर इस मुद्रा का कम समय अवधि के लिए अभ्यास करें। तो आज हमने आपके साथ साझा किया अग्नि मुद्रा का एक विशेष प्रकार। उम्मीद करते हैं इस हस्त मुद्रा से जुड़े फायदे आपको बेहद पसंद आए होंगे और ज़रूरत पड़ने पर आप इनका अभ्यास भी करेंगे। ऐसे ही कुछ खास हस्त मुद्राओं के साथ बहुत जल्द मिलेंगे। फिलहाल अभी के लिए बोल्ड स्काई में बस इतना ही।